आपसे एक बात पूछूं? पूछो बेटा। ये मेरा वोट डालने का पहला मौका है, मैं वोट किस पार्टी को दूं? बेटे, वोट डालते वक्त 3 बातों का ख्याल रखना: नीति, नीयत और नेता। और इन तीनों बातों पर कांग्रेस पार्टी ही खरा उतरती है। पहली बात नीति, जैसे कांग्रेस पार्टी की गरीब से गरीब का भला करना। और ये कांग्रेस सरकार ही है जिसने गरीबों को मनरेगा दिया, गरीबों को भोजन का अधिकार दिया।